नमस्कार दोस्तों। एसएससी सीएचएसएल के लिए हम आपको आज जानकारी बताएंगे, ठीक है, जो कि 10+2 लेवल का होता है। इसमें हम आपको रिटन एग्जाम के बाद होने वाले टाइपिंग टेस्ट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और जानकारी बताने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम आपको नेक्स्ट स्लाइड पर ले जाने से पहले जिन्होंने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। आपको ऐसी ही बहुत सारी वीडियो मिलती रहेंगी इस चैनल के माध्यम से। लेके चलते हैं स्लाइड नंबर 1 पर। देखिए दोस्तों, नंबर 1 स्लाइड स्किल टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट, ठीक है, इसके बारे में जानकारी है। देखिए, नंबर पहला है पॉइंट, स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट विल बी कंडक्टेड ऑन द कंप्यूटर्स प्रोवाइडेड बाय द कमीशन और इट्स ऑथराइज्ड एजेंसी। इन्होंने बोला कि स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट आपका रिटन एग्जाम के बाद आने वाली शॉर्ट लिस्ट आती है जिसमें जितने भी कैंडिडेट आते हैं उनके लिए कराया जाएगा, ठीक है। और किस कंप्यूटर पर कराया जाएगा? जो कि कंप्यूटर्स जो हैं कमीशन के द्वारा दिए जाएंगे, या कमीशन के द्वारा जो एजेंसी चयनित की गई है उस एजेंसी के द्वारा आपको कराया जाएगा, ठीक है। ये तो होगी नंबर पहली बात। नंबर दूसरी बात, स्किल टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड इन द cities where regional offices of the commission are located or as decided by the commission। देखिए, आपका टेस्ट कहाँ होगा? देखिए, टेस्ट में आपकी कोई चॉइस नहीं होती, ठीक है। आपके रिटन टेस्ट में चॉइस होती है, लेकिन स्किल टेस्ट में चॉइस नहीं होती। जो रीजनल ऑफिस है, जो आपका कमीशन जो है जिसकी ऑफिस है, या तो वहाँ होगा, नहीं तो जो कमीशन जहाँ के लिए सिलेक्ट करेगा कि वहाँ आपका होना चाहिए तो उस जगह पर होगा, ठीक है। ये है नंबर 2। नंबर 3 पॉइंट पर बात करें कि स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट विल बी ऑफ क्वालिफाइंग नेचर, ठीक है। इसका मतलब मैं बताऊं, देखिए, जो स्किल टेस्ट है आपका, ये एक क्वालिफाइंग नेचर का होता है। मतलब एक क्वालिफाई मतलब आपको केवल ये पास करना है, इसके कोई नंबर नहीं होते कि आपकी मेरिट में लगे, ठीक है। होता नहीं है जैसे मतलब जैसे स्टेट पुलिस वगैरह बहुत किसी में होता है, जो फिजिकल होता है वो क्वालिफाइंग मार्क्स क्वालिफाइंग होता है, तो ऐसे ही ये क्वालिफाई है, इसमें कोई आपके नंबर नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं, नंबर 4। देखिए, एरर्स इन द स्किल टेस्ट विल बी कैलकुलेटेड अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस। देखिए, इसमें जो आपकी एरर होती है, जैसे आप टाइपिंग करते हो गलती कर देते हो, यहाँ पर डेसिमल तक आपकी ली जाएंगी। 2 से ज़्यादा गलती आप इसमें कर ही नहीं सकते, ठीक है। ये बोला है प्रशासन ने। और नंबर 5वीं बात, इन्होंने बोला है कि स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड एज पर फॉलोइंग स्कीम। देखिए, इसकी कुछ स्कीम है, जैसे डेटा एंट्री ऑपरेटर और उसके अलावा जो भी है जेए वगैरह, तो उन सब का जो अलग अलग प्रोसीजर इन्होंने दे रखा है। उस प्रोसीजर के लिए वो बहुत बड़ा है, तो उसको हम क्या करेंगे, जो ऑफिशियल पीडीएफ है उसमें हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। और ऑफिशियल वेबसाइट की भी आज कुछ जानकारी बताएंगे, जो कुछ भी आज की अपडेट होगी, ठीक है। लेके चलते, देखिए आपको यहाँ पर पहले इसको हम थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको साफ साफ दिख जाए। देखिए, ये जो पॉइंट थे हमने यही पॉइंट बताए। देखिए, पहली बात बताएं, हम ऑफिशियल वेबसाइट से ही जानकारी लेते हैं, कहीं फेक जानकारी आपको नहीं बताया। मुझे मतलब ज़्यादातर प्रयास यही करते हैं आपको अच्छी जानकारी मिले। देखिए, ये है स्किल टेस्ट फॉर डेटा एंट्री ऑपरेटर। हमने बताया जो स्कीम है अलग अलग होती हैं, तो इसमें डेटा एंट्री ऑपरेटर की इसमें जो भी जानकारी है यहाँ पर दे रखी है आपको कैसे कैसे होगा। इन्होंने बोला है कि ये मैंडेटरी है डेटा एंट्री ऑपरेटर वालों के, नो कैंडिडेट इज एग्जेम्प्टेड फ्रॉम अपीयरिंग इन द स्किल टेस्ट। ऐसे करके आप पढ़ लेना, बहुत कुछ इसमें दे रखा है, ठीक है। कितनी टाइमिंग, कितना क्या क्या रहेगा, कितनी उसमें मतलब पूरा प्रोसीजर जो आपका रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपका आता है टाइपिंग टेस्ट फॉर एलडीसी जेएसए एंड पीएएसए। इन सब के लिए देखिए आपको यहाँ पर 2 भागों में विभाजित है। पहला तो आपका मतलब डीईओ जिसको बोला जाता है डेटा एंट्री ऑपरेटर, उसके लिए है। और दूसरा आपका जो बचती हैं चारों मतलब ब्रांच के लिए, एलडीसी जेएसए पीए और ऐसे सब के लिए, ये जो यहाँ पर दे रखा है। देखिए, यहाँ पर दे रखा है 13.7.7.1, यहाँ से लेके आपका नीचे तक ये सारे पॉइंट जो दे रखे हैं 13.7.7 यहाँ तक, ये सारे आपके जो है स्किल टेस्ट के मतलब पूरे वो दे रखे हैं। देखिए, पीडीएफ की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से आप लोग ले लेना, ठीक है। और देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं तो यहाँ पर इन्होंने 16 नवंबर की लेटेस्ट अपडेट दे रखी है, जो कि यहाँ पर आपके कुछ रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन थे, जो कि दिल्ली पुलिस, सीएपीएफ वगैरह उनके, ठीक है। दोस्तों, हम आशा करते हैं आपको
वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी भी अच्छी लगी होगी और आपका कैसा भी कमेंट सुझाव हो तो ज़रूर करना नीचे कमेंट सेक्शन में, वीडियो को लाइक कर देना। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और यहाँ तक हमारे इस चैनल पर बने रहने के लिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम और आप सभी को हमारी प्यारी भरी राम राम।